अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू और चिकन की शामी कबाब, और जो कि आपको पता है वो हर किसी की पसंदीदा डिश है। सबको बहुत पसंद है, मोस्टली बच्चों को तो बहुत पसंद है और बच्चे लंच में इसे बहुत पसंद करते हैं। और इनको हम फ्रीज़ करके भी रख सकते हैं काफ़ी टाइम के लिए, मतलब 2 हफ्तों के लिए। और अगर आप भी इस तरह से बनाएंगे तो इंशाल्लाह आपको अच्छा लगेगा और आप भी एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। चलें अब हम इनको बनाते हैं। और जिसको बनाने के लिए हमने लिया है आधा किलो चिकन। उसको हमने बॉईल करके इस तरह उसके रेशे बना लिए हैं, देख लें आप। और हमने लिए हैं आधा किलो आलू। आलू को भी हमने इस तरह से बॉईल करके मैश कर लिया है। और अब इसमें हम डालेंगे, अब हम इनको मिक्स करते हैं। इसमें हम डालते हैं सब्ज़ मिर्चें, जो कि हमने 2 से 3 लेके उनको इस तरह से बारीक बारीक काट लिया है। और ये हमने प्याज लिया है एक छोटा सा बिल्कुल, उसको भी हमने इस तरह से काट लिया है। और ये हमने कुछ पुदीना लिया है, ये 1 चम्मच के करीब, उसको भी काट लिया था हमने। और अब इसमें जाएगा ये सब्ज़ धनिया, ये भी 2 चम्मच के करीब हमने लिया था। अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च हाफ़ चम्मच, कुटी हुई, कुटा हुआ गरम मसाला हाफ़ चम्मच, साबुत धनिया ये हम डालेंगे 2 चम्मच, क्योंकि आपको पता है इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। हम कबाब बनाएं, पकोड़े बनाएं, कुछ भी हम बनाएं तो कुटा हुआ धनिया बहुत अच्छा लगता है, उसमें जायका उसका। हम डालेंगे आधी चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच हम इसमें डालेंगे दड़ा मिर्च। ये हम इसलिए डालते हैं जायके को बढ़ाने के लिए। और अब हम इसमें डालते हैं नमक। नमक हम डालेंगे इसमें 2 चम्मच। आप अपने जायके के हिसाब से डाल लीजिएगा, क्योंकि वो मैं हर वीडियो में बताती हूँ कि नमक अपने जायके के हिसाब से डालें। अब हम इसमें डालते हैं आलू, जो कि हमने मैश करके रख लिए थे। और अब हम इनको करते हैं मिक्स इस तरह से। नहीं जी, मसाला हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब हम इसकी बनाते हैं टिक्कियाँ, जो कि हम बना के इनको 2 हफ्ते के लिए हम फ्रीज़ भी कर सकते हैं, क्योंकि ये बड़ा जल्दी जल्दी बनने वाला काम नहीं है, इसमें थोड़ा टाइम लग जाता है। इसलिए हम इनको बना के 2 हफ्ते के लिए फ्रीज़ कर लेंगे। और क्योंकि इनको हम फ्राई कर रखेंगे फ्रीज़ करके बच्चों के लिए, बच्चों को ये लंच में दे सकते हैं, हम ब्रेकफास्ट में दे सकते हैं। और कोई मेहमान आ जाता है इमरजेंसी, उसके लिए हम फटाफट से इनको फ्राई करके बस सर्व कर देंगे। ले जी, देखिए हमने टिक्कियाँ बना के रख ली हैं। इनको हमने सिर्फ 5 मिनट रखा है। तो अब हम बनाते हैं, इनको करते हैं फ्राई, और फिर इंशाल्लाह इनकी फ़ाइनल लुक आपसे शेयर करते हैं। और चलिए अब इनको फ्राई करते हैं और इनको टेस्ट करते हैं। नहीं जी, हमने पैन में आधा कप ऑयल डाल लिया है, उसको हमने गर्म कर लिया है। अब हम इसमें डालते हैं टिक्कियाँ। उनको इस तरह से हम अंडे में डिप कर लेंगे। आपको ये तो पता होगा कि टिक्की हम किसी किस्म की भी बनाएं, हम मतलब आलू और चिकन की शामी बनाएं, दाल और चिकन की बनाएं, ये अंडे के बगैर अधूरी है। बिस्मिल्लाह। ले जी, अब हम इनको डाला है हमने पैन में, तो अब इसके ऊपर हम थोड़ा थोड़ा सा घी ऐसे डालते रहेंगे ताकि इस तरफ से भी अंडा पक जाए। तो इनको हम 1 मिनट के लिए एक साइड से पकाएंगे और फिर आपको आगे दिखाते हैं। लें जी, देखिए माशाल्लाह से 1 मिनट पकने के बाद इतना अच्छा कलर आया है, क्योंकि हमने इनको दरमियानी आंच पे पकाया है 1 मिनट के लिए। अब 1 मिनट के लिए हम दूसरी तरफ से इनको पका लेंगे ताकि इनका प्यारा सा कलर आ जाए और हमारी शामियाँ बन जाएँ इंशाल्लाह। और फिर इंशाल्लाह इनकी फ़ाइनल लुक आपसे शेयर करते हैं और फिर इनको टेस्ट भी करेंगे। नहीं जी, माशाल्लाह से शामियाँ हमारी बन के तैयार हो गई हैं। देखिए इनका माशाल्लाह कितना अच्छा कलर आ गया दोनों तरफ से एक जैसा। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। और अगर आपको अगर हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और इसी तरीके से ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छी लगेगी, बहुत मज़े की बनेगी। आपको पता है कि ये मोस्टली बच्चों को तो बहुत ही पसंद होती हैं, ये बच्चों की पसंदीदा है, और इसलिए आप भी इसी तरह ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छा लगेगा। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।